आपने जो भी खतरों से भरा ये भूल भुलैया देखा उसे पूरा करने वाला है हमारे ये प्यारा सा चूहा। अब हम चूहे को इस भूल भुलैया में छोड़ देंगे। अब देखते हैं कि ये कैसे इस चैलेंज को पूरा कर पाता है, क्योंकि चैलेंज के अंत में इसे एक बड़ा सा गिफ्ट मिलने वाला है। पहले राउंड में तो चूहे ने अपनी सूझबूझ से सेकंड राउंड तक का सफर पूरा कर लिया। अब धीरे धीरे चैलेंज और ज्यादा डिफिकल्ट होता जाएगा। सेकंड राउंड में हमारे चूहे को थोड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ये इसे भी आसानी से पार कर लेगा ऐसा मुझे लगता है। वैसे आपको क्या लगता है अपना राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। अब चूहा थर्ड राउंड में आ गया है, जहाँ इसे सबसे ज्यादा मुश्किलों और कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। हमारे चूहे को खोलते हुए लावा के ऊपर से एक जहरीले पानी के पुल से आगे बढ़ना होगा, जिसके बाद हमारे चूहे को एक लाइक बटन दबाकर आगे बढ़ना होगा। वैसे आप भी लाइक बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें। वाह क्या बात है, हमारा चूहा तो जीत गया।